हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू पनीशिया ट्यूटर। सो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक, दैट इज एनालॉजी एंड क्लासिफिकेशन। एनालॉजी एंड क्लासिफिकेशन के टाइप्स बिल्कुल सेम हैं, बट एक मेजर डिफरेंस है इनके बीच में। लाइक स्टार्टिंग विद द टॉपिक एनालॉजी, एनालॉजी का बेसिकली मतलब होता है सिमिलैरिटी। सिमिलैरिटी दैट इज आपको एक एग्जाम्पल गिवन होगी, लाइक दिस इज रिलेटेड टू दिस, तो आपको वो रिलेशन, कॉमन उनके बीच में रिलेशन ढूंढना है और वही रिलेशन आगे गिवन क्वेश्चन पे अप्लाई करना है। एंड आउट ऑफ द ऑप्शंस आपको बेस्ट सूटेबल जो लगेगा उसको चूज करके आंसर टिक करना है। थ्री टाइप्स ऑफ एनालॉजीज आर देयर, दैट इज वर्ड बेस्ड, लेटर बेस्ड एंड नंबर बेस्ड। वर्ड बेस्ड इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप, दैट इज मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको वर्ड बेस्ड एनालॉजी में से मिलेंगे, बिकॉज इसमें आपकी बेसिक नॉलेज यूज होगी। जनरल नॉलेज क्वेश्चंस विल बी गिवन, बट सिंपल कि आपको एक एग्जांपल गिवन होगी, उसका कॉन्सेप्ट समझकर कि वो क्या चीज दे रहा है, सेम वही रिलेशन गिवन क्वेश्चन पे अप्लाई करना है। सो वर्ड एनालॉजी में भी आगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स आती हैं, तो हम वन बाय वन उनको डिस्कस करेंगे। So starting with the first type is that is common relationship. कुछ relation given होगा एक चीज का दूसरी चीज के साथ। Start करते हैं। So मैंने different different types यहाँ पे बनाई हैं। So वो discuss करेंगे। So first one is on the basis of that is type number one, country and capital. कुछ ऐसे questions जिसमें country and capital के question पूछे जाएंगे, तो पहली चीज आपको इस चीज की knowledge होनी चाहिए। Like for example, first one, अफगानिस्तान is to काबुल, ये आपको given a relation, तो आपने इसके बीच में link क्या ढूंढना है, that is काबुल is the capital of अफगानिस्तान। So now the given question is श्रीलंका, तो हमें ढूंढना पड़ेगा that श्रीलंका की capital क्या है। So out of the options, options are Washington, Vienna, Colombo and Ottawa. So the answer is Colombo is the capital of Sri Lanka. Next one is country and currency. So आपको एक country given होगी, उसके आगे उसकी currency given होगी, same way आगे में भी currency given हो और आपको country बतानी हो, relation आपको ढूंढना पड़ेगा। So example is Iraq is to dina, then Japan is to what? तो Iraq की currency है dina, तो same way Japan की currency कौन सी होगी, that is yen. So answer is out of the option yen. Next question is male and female based questions. तो आपको किसी चीज का, it can be एक कोई animal given है, कोई human being given है, कि आपको उनकी एक female version given है, आपको male के basis पे answer बताना है कि उसका answer क्या होगा। Like horse is to mare, then bull is to what? Mare is the female horse, right? So हमें बताना है bull का answer. So answer will be cow is the female bull. So out of the options answer comes out to be cow. So next on the basis of quantity and unit. तो आपको यहाँ पे given होगा कि कौन सी किसी की quantity है या unit उसका क्या होगा, या फिर इसका unit ये है तो उसकी quantity क्या होगी, उनका आपस में relationship. Example, length is to meter. So meter is the unit of measuring length, right? So next one question is mass will be related to what? So answer will be that is kilogram is the unit for measuring mass. So answer comes out to be kilogram. Next comes individual and group. Fifth type, that is individual and group. So आपको यहाँ पे कोई एक individual चीज given है और उसके एक group को क्या कहते हैं, एक specific name होता है उनके लिए, तो यहाँ पे उस type के basis पे question depict किया जाएगा। Example, flower is to bouquet, then goods is to what? Collection of flowers is called bouquet, then collection of goods is called stock. So the best answer comes out to be stock. The next type is on the basis of that is animal or thing and their sound. That is koi animal ho to unki sound kaisi aati hai, ya koi thing ho to uski sound kaisi aati hai. So the example is donkey is to bray, then snake is to what? So bray is the sound produced by donkey. So what is the sound that is produced by snake?
So out of the option, answer comes out to be hiss. So hiss is the sound, so best answer is hiss. Type 7th type, on the basis of instrument and measurement. Kaun sa instrument, kaun si cheez measure karne ke liye use hota hai. So example, barometer is to pressure, then ammeter is to what? So barometer is a instrument used to measure pressure. So same way, ammeter is used to measure, that is current. Barometer is used to measure, that is pressure. Then ammeter is used to measure, that is current. So the answer is current. Next type, 8th type, that is worker and tool. कौन सा पर्सन या कोई भी वर्कर जिस भी फील्ड में है उसको कौन से टूल की जरूरत होती है अपना काम करने के लिए. लाइक वुड कटर इज टू एक्स, देन सोल्जर इज टू व्हाट. सो वुड कटर क्या यूज करता है अपने काम के लिए, दैट इज एक्स. देन सोल्जर क्या यूज करता है, सो सोल्जर क्या यूज करता है, दैट इज गन. सो आंसर कम्स आउट टू बी गन. देन 9th type, next comes out to be games and place of playing. Race is to track, then boxing is to what? The question is, race track pe hoti hai, to boxing kahan pe hoti hai? Then that place is, that is ring. Boxing hoti hai ring mein. Next, on the basis of animal thing and their keeping place, जहां पे उनको रखा जाता है कोई भी चीज होती है, like हम क्लोथ कहां पे रखते हैं and so on. So based upon that, question is, car is to garage, then aeroplane is to what? कार को तो हम गैराज में रखते हैं, तो एरोप्लेन को कहां पे रखते हैं? तो that specific thing is called hanger. Not that hanger though हम क्लोज के लिए यूज करते हैं, but the place जहां पे एरोप्लेन्स को रखा जाता है उस place को यहाँ पे hanger बोला जाता है. तो answer is hanger. Next type, 11th type, that is product and the raw material. That is कोई भी अगर चीज है तो उसको बनाने के लिए कौन सा raw material यूज होता है या वो वाली चीज किस चीज से बनती है. Based on that, question is, prism is to glass, then butter is to milk. प्रिज्म किस चीज से बनता है, ग्लास से. सो बटर किस चीज से बनता है, दैट इज मिल्क. सो आंसर कम्स आउट टू मी मिल्क. सो सेम वे डिफरेंट एग्जांपल्स लाइक अनदर वन, दैट इज वर्ड एंड साइनोनिम्स. सो नॉलेज कि अगर हम किसी चीज को कुछ वर्ड में एक बोलती हूं और वैसा ही मैंने एक और वर्ड बोल दिया कि मीनिंग उनका सेम है, चाहे मैं ये वाला वर्ड अप्लाई कर लूं चाहे मैं दूसरा अप्लाई कर लूं, उनका मीनिंग सेम आएगा. सब्स्टिट्यूट यू कैन से कि इस चीज की जगह पे हम ये वाली चीज यूज कर सकते हैं. एग्जाम्पल लाइक द क्वेश्चन इज, सब्स्टिट्यूट इज रिलेटेड टू रिप्लेस, राइट. सो कि इस चीज को रिप्लेस करके हम ये वाली चीज लगा सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मीनिंग सेम है. तो सेम भी वो कह रहे हैं, प्रिज्यूम इज टू व्हाट. तो प्रिज्यूम वर्ड को मैं किस और चीज वर्ड के साथ यूज कर सकती हूं कि ये वाला वर्ड हटा के दूसरा वर्ड लगा दिया जाए. सो द बेस्ट आंसर इज अज्यूम. अज्यूम इज सेम एज प्रिज्यूम, दोनों का मीनिंग सेम है, यू कैन यूज वन ओवर द अदर. देन सेम वे नेक्स्ट वन, अभी हमने किए वर्ड एंड साइनोनिम्स, नेक्स्ट कम्स वर्ड एंड एंटोनिम्स. सो द एग्जाम्पल इज, अटैक इज टू डिफेंड. एंटोनिम मीन्स ऑपोजिट बताना है. साइनोनिम में हम सेम बताते थे कि इसकी जगह पे ये वाला यूज कर लो, मीनिंग सेम रहेगा, बट एंटोनिम में हमने ऑपोजिट वाला बताना है. सो अटैक इज टू डिफेंड एंड सिंक इज टू व्हाट. सो अटैक करना और डिफेंड करना, अटैक कर रहे हो और डिफेंड मतलब खुद को बचा रहे हो, एंड सिंक करना, और सिंक करना मतलब डूब जाना, बट उसका ऑपोजिट क्या होगा, दैट इज तैरना. दैट आंसर कम्स आउट टू बी फ्लोट. सेम वे नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ड एंड इंटेंसिटी. किसी चीज का एडवर्स किसी चीज पे इफेक्ट होना, या ये उसका छोटा पार्ट है उसका एडवर्स वर्ड यू कैन से, और द एडवर्स रिएक्शन टू वन थिंग. लाइक सिंक इज टू ड्रॉन, दैट इज सिंक एंड ड्रॉन.
सिंक का एडवर्स इफेक्ट दैट इज ज्यादा इंटेंसिटी क्या हुई, ड्रॉनिंग. सो नेक्स्ट वन एंगर, एंगर की एडवर्स इफेक्ट क्या होगा, दैट इज रेग. सो आंसर कम्स आउट टू बी रेग. लास्ट टाइप अंडर वर्ड एनालॉगी, दैट इज ऑन द बेसिस ऑफ कॉमन एनालॉगी. सो द नेक्स्ट टाइप अंडर कॉमन रिलेशनशिप्स इज स्टडी एंड टॉपिक. किसी चीज की स्टडी को क्या बोला जाता है, ये टॉपिक किसकी स्टडी के अंडर आता है. लाइक पैथोलॉजी इज टू डिसीजेस, देन बॉटनी इज टू व्हाट. सो दैट इज डिसीजेस की स्टडी को पैथोलॉजी बोला जाता है. देन बॉटनी किसकी स्टडी के रिलेटेड है, आंसर कम्स आउट टू बी प्लांट्स. नाउ नेक्स्ट कम्स नेक्स्ट टाइप, दैट इज डायरेक्ट एंड सिमिलर एनालॉजी. आपको एक स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन गिवन होगा, लाइक दिस इज रिलेटेड टू दिस, तो आपको नेक्स्ट उसके साथ बताना है कि ये किसके साथ रिलेटेड होगा. एग्जाम्पल, पार्ट इज रिलेटेड टू होल, पार्ट इज रिलेटेड टू होल, तो इससे हमें क्या रिलेशन समझ आ रहा है, दैट इज द फर्स्ट इज अ पार्ट ऑफ द सेकेंड. होल हो गया एक पूरा और उसका एक छोटा सा पार्ट हो गया. तो सेम वे वो कह रहे हैं आर्क इज विल बी रिलेटेड टू वॉट. सो आर्क किसका पार्ट है, एक सर्कल का. सो आंसर विल बी सर्कल. सेम वे डांसर इज रिलेटेड टू स्टेज, दैट इज कैसे रिलेट करेंगे, डांसर कहां पे परफॉर्म करते हैं, स्टेज पे. सो क्वेश्चन इज मिनिस्टर इज टू वॉट, मिनिस्टर जिस जगह पर परफॉर्म करते हैं उसको क्या बोला जाता है. तो मिनिस्टर जहां पे परफॉर्म करते हैं या फिर यू कैन से वो जहां पे अपनी स्पीच देते हैं, तो आंसर कम्स आउट टू बी दैट इज कॉल्ड पल्पिट. प्लेटफॉर्म है एक तरह का, दैट इज अ प्लेटफॉर्म जहां पे वो काम करते हैं, इट इज अ प्लेटफॉर्म जहां पे वो अपनी स्पीच देते हैं, तो आंसर कम्स आउट टू बी पल्पिट. नेक्स्ट इम्पॉसिबल इज रिलेटेड टू फिजिबल, impossible is related to feasible. Then theoretical is related to what, that is opposites are given, impossible feasible hai, it can be done. Theoretical is to what, so answer comes out to be practical. Theoretical work and hum usko practically apply karke dekh rahe hain, these are different things, so answer comes out to be practical. Next is wood is related to charcoal, then coal is related to what, that is wood kis cheez se banta hai, चारकोल. दैट इज चारकोल किस चीज से बनता है, वुड से. तो वो कह रहे हैं कोल विल बी रिलेटेड टू व्हाट, सो आंसर कम्स आउट टू बी कोक. कोक है क्या, दैट इट इज अ फ्यूल जिसको मेल्ट करके दैट इज कोल बनाया जाता है. सो आंसर कम्स आउट टू बी कोल इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम कोक. देन लास्ट वन अंडर दिस कैटेगरी, दैट इज ग्रेविटी इज रिलेटेड टू पुल, देन मैग्नेटिज्म इज रिलेटेड टू वॉट. तो वो कह रहे हैं ग्रेविटी इज रिलेटेड टू पुल, कैसे रिलेशन है इनका, दैट इज द फर्स्ट ड्रॉज थिंग्स नियरर थ्रू सेकेंड. पहले रिएक्शन क्या होगा, दैट इज कॉज एंड इफेक्ट लगा लो. सो कॉज क्या है, ग्रेविटी. इफेक्ट क्या हुआ, दैट इज पुल हुआ. तो सेम वे मैग्नेटिज्म किसकी चीज की वजह से होता है, दैट इज उसका रिएक्शन क्या होगा, अट्रैक्शन. सो कॉज इज मैग्नेटिज्म एंड द इफेक्ट कम्स आउट टू बी अट्रैक्शन. So these were on the basis of direct and similar analogy. So next category under word analogy that comes out to be analogous pair. अब pair ढूंढने हैं. पहले हम single word ढूंढ रहे थे कि इसका answer आगे क्या निकलेगा. But यहाँ पे आपको just एक example दी जाएगी. Two words will be given. आपको उनका relation depict करना है और वैसा ही relation ऑप्शंस में से आपको ढूंढ के बताना है कि अगर इनका ये रिलेशन है, ऐसा ऑप्शन में कहां पे पेयर है जिसका सेम रिलेशन उसके साथ मैच करेगा. लाइक फर्स्ट क्वेश्चन, डार्कनेस इज टू लैंप, देन आगे आपको वैसा रिलेशन बताना है. तो डार्कनेस और लैंप का आपस में क्या रिलेशन हुआ, दैट इज लैंप एलिमिनेट्स डार्कनेस. लैंप लगाएंगे तो डार्कनेस चली जाएगी, अंधेरा चला जाएगा, रोशनी आ गई. तो अब आगे ऐसा पेयर क्या आएगा, तो ऑप्शंस देखो. सो आंसर बेस्ट वन, दैट इज थर्स्ट इज टू वाटर, वाटर से थर्स्ट चली जाएगी. सो वही रिलेशन बन गया जो ऊपर गिवन था, तो आंसर कम्स आउट टू बी थर्स्ट इज टू वाटर. नेक्स्ट चिमनी इज टू स्मोक, देन डैश आपको आगे ऑप्शन बताना है. सो चिमनी एंड स्मोक का रिलेशन क्या हुआ, दैट इज चिमनी रिलीज करती है स्मोक.
तो ऑप्शंस में से देखो जहां पे हमें यही पेयर मीनिंग दिखेगा, लाइक द बेस्ट आंसर दैट इज गन इज टू बुलेट. गन क्या रिलीज करती है? बुलेट करती है. सो आंसर कम्स आउट टू बी गन एंड बुलेट. थर्ड वन, चौक इज टू ब्लैकबोर्ड. चौक इज यूज टू राइट ऑन ब्लैकबोर्ड. सो आउट ऑफ द ऑप्शन ऐसी कौन सी चीज है जो यूज होगी उस पर लिखने के लिए. अब रिवर्स नहीं करना कि हम पीछे से आगे आ रहे हैं. उन्होंने कहा चौक इज रिलेटेड टू ब्लैकबोर्ड, देन इंक इज रिलेटेड टू पेपर दैट इज पिंक इज यूज टू राइट ऑन द पेपर. सो आंसर कम्स आउट टू बी इंक एंड पेपर. नेक्स्ट वन, बर्ड एंड विंग्स. बर्ड एंड विंग्स दैट इज सेकेंड इज यूज फॉर द फर्स्ट वन टू मूव. किसी चीज की मूवमेंट के लिए तो बर्ड को क्या चाहिए होते हैं मूव करने के लिए, दैट इज विंग्स. सो बेस्ड ऑन दैट आंसर विल बी कार एंड व्हील. कार को मूव करने के लिए कौन सी चीज चाहिए होती है? व्हील. तो ऊपर भी यही पेयर गिवन था कि इसको मूव करने के लिए विंग्स चाहिए होते हैं बर्ड को, तो सेम वे हमने कहा कार को मूव करने के लिए व्हील की जरूरत होती है. तो आंसर कम्स आउट टू बी व्हील.